एक ट्रेन में 4 लोग यात्रा कर रहे थे। ट्रेन खूबसूरत बगीचे और पहाड़ों से होकर गुजरती है। वह ट्रेन थोड़ी देर बाद अंधेरी गुफा में घुस जाती है। फिर वो थोड़ी देर के बाद गुफा से निकलती है। नैन्सी घड़ी गायब हो जाती है। नैन्सी आसपास लोगों से पूछती है कि मेरी घड़ी किसने चुराई। जॉन बोलता है मैं तो ड्रिंक कर रहा था। एडम बोलता है कि मैं तो अखबार पढ़ रहा था। और ज्ञान बोलता है कि मैं तो सो रहा था। बताओ इन तीनों में से आपके हिसाब से किसने घड़ी चुराई है? कमेंट में बताओ प्लीज़।